मूवीज में आखिर साउंड इफेक्ट को कैसे बनाते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले आपने कभी न कभी सोचा होगा कि फिल्मों में जो घोड़े दौड़ने की आवाज होती है वो असल में उनकी असली आवाज होती ही नहीं, वो तो बस दो नारियल को पटकने की आवाज होती है। नेक्स्ट, डायनासोर की दिल दहलाने वाली आवाज को बनाने के लिए हाउलर मंकी की आवाज, शेर के दहाड़ने की आवाज और लेपर्ड जैसे खतरनाक जानवरों की आवाजों को एक साथ मिलाकर इस आवाज को बनाया जाता है। फाइनली, माइनक्राफ्ट खेलते समय आपने चलने वाली आवाज तो जरूर सुनी होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये चलने वाली आवाज टूथब्रश को घिसकर बनाई जाती है।